صلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صفحہ نمبر 31 پیج 31 فصل 2 حقیقی علم کی تعریف یعنی علم کی حقیقت کیا ہے علم کس کو کہیں گے جب بھی لفظ علم آتا ہے اس کے ساتھ اس کی فضیلت کا بیان ہوتا ہے اس کے فائدے بتائے جاتے ہیں لیکن وہ کون سا علم ہے جسے حقیقی علم کہا جائے گا اور جس پر ان سارے فائدوں کا اطلاق ہوتا ہے جس پر وہ تمام جزا اور اللہ کے وعدے پورے ہوں گے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کا طلب کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے یہ مشہور حدیث ہے جس کی عربی بھی آپ سب کو آتی ہوگی طلب العلم فریضت علی کل مسلم اسے احمد نے علل میں روایت کیا ہے امام احمد کی کتاب ہے جس میں انہوں نے اس کا ذکر کیا اس کے حاشیے میں آپ دیکھیے اسے ابن ماجہ نے اپنی سنن میں روایت کیا ہے یعنی یہ حدیث ایک اور جگہ پر بھی روایت ہوئی ہے بصیری امام بصیری جو ہیں مشہور ہیں ان کی کتاب ہے زوائد اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس کی سند ضعیف ہے کیونکہ حفص بن سلمان ضعیف راوی ہے یعنی اگرچہ حدیث مشہور ہے لیکن اس سند میں ضعف ہے سیوطی نے کہا شیخ محی الدین نووی رحمہ اللہ جن کی 40 حدیث کتاب ہے مشہور ان سے اس حدیث کے متعلق سوال کیا گیا تو کہا سند ضعیف ہے اگرچہ مطلب کے لحاظ سے صحیح ہے آپ کے شاگرد یعنی نووی کے شاگرد جمال الدین مزی نے کہا یہ حدیث کئی طرق سے مروی ہے یعنی صرف ایک سند نہیں اس کی کئی سندیں ہیں کئی چینز ہیں اس لیے حسن کے درجے تک پہنچ جاتی ہے یعنی اسے ضعیف نہیں کہیں گے اس کو حسن کہیں گے کیونکہ اس کی ایک سے زیادہ چین آف نریشن ہے سیوطی نے کہا میں نے اس کے 50 طرق دیکھے یعنی 50 ڈفرنٹ لائن سے یہ روایت ہوئی ہے جب اس کثرت کے ساتھ مختلف لوگوں نے اس کو روایت کیا ہے تو پھر حدیث جو ہے وہ ضعیف نہیں ہوگی بلکہ حسن ہوگی کیونکہ صحیح حدیث کے 5 کرائیٹیریا ہیں 5 اس کی شرائط ہیں بعض اوقات اگر ایک شرط بھی پوری نہ ہو تو حدیث صحیح نہیں رہتی ضعیف ہو جاتی ہے اب اگر ایک روایت یا ایک چین جو ہے اس میں ایک جگہ پر کچھ کمی ہے دوسری میں دوسری جگہ پر تیسری میں تو وہ سارے مل کے ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کر دیتے ہیں اور حدیث کو ضعیف ہونے کے درجے سے اٹھا کر اوپر لے جاتے ہیں اور وہ اگرچہ صحیح کا درجہ نہیں ہوتا لیکن صحیح اور ضعیف کے بیچ میں ایک درجہ ہے حسن کا اور حسن احادیث بھی قابل حجت ہوتی ہیں یعنی ان پر بھی عمل کیا جاتا ہے مصنف رحمہ اللہ نے کہا لوگوں کا اس میں اختلاف ہے کہ وہ کون سا علم ایسا ہے کہ جس کا سیکھنا فرض ہے لازم ہے کیا ہر علم سیکھنا فرض ہے یا کچھ علوم فقہا کہتے ہیں یہ فقہ کا علم ہے فقہا فقیہ کی جمع ہے کیونکہ اسی سے حرام حلال معلوم ہوتا ہے مفسرین اور محدثین کہتے ہیں کہ یہ کتاب اور سنت کا علم ہے کیونکہ انہی سے تمام علوم تک رسائی حاصل ہوتی ہے یعنی باقی سارے علوم اسی سے پوچھتے ہیں صوفیاء کہتے ہیں کہ یہ اخلاص اور آفات نفس کا علم ہے یعنی انسان کے نفس کے اندر جو شر ہے اس کو جاننے کا علم ہے وہ فرض ہے سب پر حاصل کرنا متکلمین کہتے ہیں کہ یہ علم کلام ہے یعنی فلسفرز ان کے علاوہ اور بھی کچھ اقوال ہیں جن میں کوئی بھی پسندیدہ قول نہیں یعنی بہت سی رائے ہیں لوگوں کی اس بارے میں کہ کون سا علم صحیح علم ہے حقیقی علم ہے اس میں انہوں نے بس یہ 4 آراء کو نقل کیا ہے اور باقی کو تو اہمیت ہی کچھ نہیں دی اور یہ کہتے کہ صحیح یہ ہے کہ یہ بندے کا اپنے رب سے معاملے کا علم ہے کیونکہ اگر انسان اپنے رب ہی کو نہیں پہچانتا رب ہی کی معرفت نہیں تو اس نے اور کیا جانا کیا پہچانا اگر کریٹر ہی کا معلوم نہیں اور وہ معاملہ کا لفظ ہے نا عمل سے باب مفعلہ پر یعنی ایک دوسرے کے ساتھ تعلق یعنی بندے کا اللہ سے اور اللہ کا بندے سے جو تعلق ہے اس باہمی تعلق کا نام کیا ہے معاملہ یہ بندے کا اپنے رب سے معاملے کا یعنی کس طرح کا تعلق ہے آپ کا اپنے رب کے ساتھ اس کا علم ہے اور وہ معاملہ جس کا بندہ مکلف ہے مکلف کا کیا مطلب ہے
कि जिसकी उसको तकलीफ दी गई है, जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तीन कसम पर है। यानी हमारे जो अल्लाह सुभान व तआला के साथ ताल्लुकात हैं, उन ताल्लुकात की बुनियाद तीन चीजों पर है। नंबर एक अकीदा, नंबर दो अमल, नंबर तीन मनहियात से परहेज। मनहियात वो चीजें जिनसे रोका गया है, इसका रूट है नून हा या नहीं, यानी जिनसे मना किया गया है। इसलिए जब बच्चा बालिग हो जाए तो सबसे पहला फर्ज उस पर यह आयद होता है कि वो कलमा शहादतैन सीखे। एक तो यह है कि बचपन से ही जब बच्चा बोलने लगता है तो हम उसको ला इलाहा इल्लल्लाह सिखाना शुरू कर देते हैं और वो उसको हमसे सुन सुन के रट लेता है, लेकिन उमूमन बच्चों को उसका हकीकी माना मालूम नहीं होता। अगरचे हम बच्चों को सिर्फ रटाते नहीं बल्कि उसके साथ क्या करते हैं, इशारों से भी समझाते हैं कि वो अल्लाह एक है, कभी उंगली से समझाएंगे, कभी किसी और मिसाल से, लेकिन बहरहाल अल्लाह सुभान व तआला का तारुफ हम कराते हैं बच्चों को। बचपन से ही एक कॉन्सेप्ट उनके अंदर जरूर आ जाता है, क्योंकि हर चीज को जब वो देखे पूछते हैं ये क्या है, ये क्या है, ये किसने बनाया, ये किसने बनाया, तो सबसे पहला सवाल तो क्या होता है, फिर उसके बाद ये होता है कि किसका है, कौन बनाने वाला है, तो उन्हें पता तो चल जाता है। ये सारा इल्म अपनी जगह, लेकिन जब कोई बच्चा बालिग हो जाए, जवान हो जाए और वो शरीयत के अहकामात का मुकल्लफ हो जाए, यानी अब उससे पूछ होगी कि उसने फराइज अदा किए या नहीं, तो इसमें सबसे पहले बच्चे को शहादतैन सिखानी चाहिए, यानी शौरी कोशिश करके बताना चाहिए। और खासतौर पर आप देखिए कि ऐसी जगहों पर जहां बच्चों को मुख्तलिफ उलूम पढ़ाए जाते हैं, अल्लाह के बारे में, क्रिएशन के बारे में, जहां ऐसे ऐसे नजरियात आम है कि जो बराह रास्त अकीदे की जड़ काट के रख देते हैं, तो ऐसे माहौल में खासतौर पर बच्चों को जब वो शऊर की उम्र को पहुंचे, उनके लिए लाजम है कि वो जाने कि उनका रब कौन है, वो रब को क्यों मानते हैं और उसके दलाइल भी उनके पास हो, उनका रसूल कौन है और रसूल को क्यों मानना चाहिए। तो ये तमाम मुसलमान माँ बाप का फर्ज है कि वो अपने बच्चों की इस पहली और बुनियादी इल्म की जरूरत को पूरा करे, क्योंकि इस इल्म का हासिल करना फर्ज है। भले वो नाम के मुसलमान हो, भले वो जानते हो कि हम यानी कि कल्चर के नाम पर मुसलमान होने का दावा करते हो, क्योंकि बाज लोग शऊर में मुसलमान नहीं होते बल्कि सिर्फ वो इसलिए मुसलमान है कि उनका कल्चर जो है वो सो कॉल्ड किसी इस्लामी मुल्क जैसा है। तो इसलिए हकीकी इल्म क्या है, सबसे पहली चीज जवान होते ही पहला काम करने का क्या है, क्या करना, शहादतैन का इल्म होना। तो इसलिए आप सबसे मैं ये कहूंगी कि जाकर अपने बच्चों से पूछें कि वो अल्लाह के बारे में क्या जानते हैं, क्या समझते हैं, क्या सोच रखते हैं, उसके बारे में उनका कॉन्सेप्ट क्या है। क्योंकि अगर ये नहीं आता तो भले आप उनको अरबी में कुरान रटा भी दें और वो देख के नाजरा पूरा खत्म भी कर लें या बाज़ोगत हाफिज भी बन जाए, लेकिन अगर उनका दिल ही नहीं जागा, उनके दिल में ही अल्लाह से ताल्लुक नहीं, अल्लाह की मोहब्बत नहीं पैदा हुई, अल्लाह का डर पैदा नहीं हुआ, अल्लाह के हर जगह मौजूद होने का एहसास ही नहीं उनके अंदर, तो फिर बाकी चीजें दुरुस्त नहीं हो सकती। बाकी सब तो फिर एक रस्म है, रवाज है, रिचुअल्स हैं। तो हकीकी इल्म का आगाज किससे होता है, अल्लाह की मारिफत और अल्लाह की पहचान से, और वो शौरी पहचान है। और इनके मानी समझे, यानी बच्चे को सिर्फ कलमा ना रटाएं बल्कि क्या जानवाए कि वो उनका मानी जाने, चाहे उसने इनके बाद में गौर व फिक्र ना किया हो और दलाल से उनकी सदाकत मालूम न की हो, क्योंकि बच्चा खुद तो नहीं कर सकता ना। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के उजड़ लोगों से सिर्फ तस्दीक ही कबूल फरमाई थी, यानी ये मिनिमम लेवल है किसी के भी मुसलमान होने का, उनको दलील का इल्म हासिल न था। इसके बाद इस पर वाजिब है कि इस्तदलाल और गौर व फिक्र से भी काम ले। तो पहली चीज क्या है, जब बच्चा पैदा हो और बोलने के काबिल हो तो सबसे पहले क्या करे, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े, चाहे उसके पास दलील ना भी हो, चाहे उसको उसका मतलब ना भी आता हो, अगर चाहे उसकी समझ और उसकी जबान के मुताबिक आप उसको कुछ ना कुछ आइडिया देंगे, लेकिन जब बाशऊर हो जाए तो फिर अगला काम क्या होगा कि दलील भी जाने और गौर व फिक्र भी करे, और उसको गौर व फिक्र कराने में आप मदद देंगे। फिर उस पर नमाज और तहारत का सीखना फर्ज होगा। अभी देखो अगर बाज़ोकत बच्चे अच्छे खासे बड़े हो जाते हैं लेकिन इस्तंजा नहीं करते, खुसूसन यहाँ पर जबकि स्कूल्स में और पब्लिक मकामात पर टॉयलेट्स में शावर नहीं होते, धोने का कोई इंतजाम नहीं होता,
तो उनको फिर आदत भी नहीं पड़ती, सारा सारा दिन बच्चे बाहर गुजारते हैं और वो बार बार एक ही तरीके पर तहारत करने के जब आदी हो जाते हैं तो एहसास भी खत्म हो जाता है कि वो नजस है। तो इसलिए जहां नमाज सिखाएं या नमाज की पाबंदी करें वहां तहारत के बारे में भी खुसूसी तवज्जो दें, खास तौर पर पेशाब की छींटों से बचने का इल्म, क्योंकि इसके बारे में बहुत शदीद अहादीस आती है कि एक शख्स के कब्र के पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे तो चूंकि अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से आपको मालूम हो जाता था कि असाब कबूर पर क्या हो रहा है, क्या गुजर रही है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि इस साहिब कब्र को अजाब हो रहा है, और अजाब किसी बहुत बड़े गुनाह की वजह से नहीं हो रहा, उसमें से एक गुनाह तो ये है कि ये पेशाब की छींटों से नहीं बचता था। जाहिर है पहले जमाने में लोगों के घरों में कोई बाकायदा टॉयलेट नहीं बने हुए होते थे, तो लोग जमीन पर ही बैठकर अपनी हाजात से फारिग होते, तो उसमें बहुत ज्यादा इम्कान होता कि पेशाब की छींटे जो है वो उड़ कर दोबारा लिबास पर आ जाए या पाँव पर पड़ जाए या जिस्म पर पड़ जाए, और फिर इंसान उनको धोने का या साफ करने का एहतमाम न करे। और अब तक बाजों के टॉयलेट ऐसे होते हैं कि जिसमें छींटे बहुत ज्यादा पड़ने का एहतमाम होता है, तो जब भी कोई ऐसी चीज महसूस हो, और सिर्फ खुद नहीं आप बल्कि बच्चों को भी इस बात की तरफ तवज्जो दिलाएं कि वो खुसूसी तौर पर पेशाब की छींटों से बचे, और फिर जब इस्तंजा करें तो प्रॉपर तरीके से करें कि जिससे जिस्म से निजासत अलग हो जाए, और उसके साथ ही कि नमाज। यही वजह कि आपने देखा कि कल हुदा में जो फिक्र के सब्जेक्ट शुरू किए, सबसे पहला जो काम था वो तहारत से शुरू किया गया, क्योंकि ये पहला लेसन है, पहला सबक है। आप अहादीस की किताबों को देखें, सुनन की जो किताबें हैं उसमें नियत के बाद के फौरन बाद तहारत की बात शुरू होती है, क्योंकि किसी भी मुसलमान के लिए अंदरूनी तहारत या शिर्क की निजासत से तहारत यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद जो जिस्म की तहारत है वो फर्ज है। और तहारत के बारे में जो हदीस आती कि तहूर शत्रुल ईमान, वो सिर्फ इबादत नहीं बल्कि ईमान का हिस्सा है। तो जहां ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर इंसान मुसलमान होता है, मोमिन होता है, वहां उसके साथ साथ तहारत का एहतमाम भी दरअसल उसके ईमान की तकमील करता है, और तहारत में कमी ईमान में नक्स है। और इसी तरह जब बच्चे बाले हो, मसलन लड़कियों के जो तहारत के खास मसाइल हैं वो भी उनको सिखाए जाए कि मसलन खास अयाम के बाद पीरियड्स के बाद किस तरह पाक होना है, उस गुसल का तरीका क्या होगा, और इसी तरह लड़कों को भी बताया जाए जब वो प्यूबर्टी की एज को पहुंचे और वेट ड्रीम्स शुरू हो, तो माँ बाप का फर्ज है कि वो इस मामले में झिझकने और शर्म करने की बजाय उनको जिंदगी की हकीकत सिखाए और उन्हें बताएं कि उन पर गुसल फर्ज है, और फर्ज गुसल अदा करने का तरीका यह है, क्योंकि आम गुसल के मुकाबले में फर्ज गुसल में कुल्ली और नाक में पानी डालना भी आता है, वरना गुसल नहीं होता। और तीसरी चीज ये कि पूरे जिस्म पर मुकम्मल तौर पर पानी बहाए जाए, उसमें एक बाल बराबर भी जगह खुश्क न रहे। तो ये वो बुनियादी चीजें हैं जो ईमान का हिस्सा है और जिनका इल्म फर्ज के दर्जे में आता है और सिखाया जाना चाहिए। फिर इसके बाद ये कि रमजान मुबारक के रोजे रखेगा और उसके पास माल होगा तो साल गुजर जाने पर जकात अदा करना वाजिब होगा। बाज़ोकात अल्लाह के फजल से बच्चे भी बहुत मालो दौलत रखते हैं, लेकिन अमूमन हमारा ये ख्याल होता है कि चूंकि बच्चे हैं इन पे क्या जकात होगी, तो माँ बाप तवज्जो नहीं देते। तो अगर बच्चों के पास आपने उनको दिया है या विरासत में मिला है या किसी भी तरीके से या किसी गिफ्ट या हदिया की शक्ल में उनके पास इतनी अमाउंट या इतना सोना चांदी या वो चीज है कि जिस पर जकात वाजिब होती है, तो उनके माल से खाव यतीम ही क्यों ना हो, उनके माल से जकात निकालना लाजिम है और उन्हें इसके बारे में बताया जाएगा। हजरत आयशा के बारे में आता है कि उनकी गोद में जो यतीम बच्चे होते थे वो उनके माल में से उनकी जकात निकाला करती थी। यानी अगर किसी ने किसी और के बच्चे को भी अडॉप्ट किया हुआ है या उसकी जिम्मेदारी ली हुई है, तो ऐसी सूरत में भी उस पर लाजिम है कि वो जकात अदा करे। इसी तरह साहिब हैसियत होने की सूरत में हज करना वाजिब होगा। तो ये जो इस्लाम के बेसिक 5 पिलर्स हैं, इनकी मुकम्मल तालीम देना मुसलमान बच्चों को नहायत जरूरी है, और ये इल्मुल फराइज में से है, क्योंकि चैप्टर का नाम क्या, हकीकी इल्म की तारीफ, कि हकीकी इल्म क्या है। क्योंकि अगर इन चीजों का इल्म नहीं तो बाकी जो मर्जी करते रहे मुसलमान होने के नाम से तो वो काबिल कबूल नहीं। बाकी रहे मनहियात, यानी 3 चीजें थी ना, पहली शहादत शहादतैन, दूसरी इबादात का इल्म, और तीसरा मनहियात। मनहियात का मतलब है वो चीजें जिनसे मना किया गया है, रोका गया है, तो वो हालात के मुताबिक होते हैं। क्योंकि अंधे पर वाजिब नहीं कि वो ऐसी चीजों का इल्म हासिल करे जिनको देखना मना है। यानी आप उसे गज़े बसर के अहकाम अगर सिखाएंगे
तो उस पर लाजम नहीं, क्योंकि उसे तो कुछ नजर ही नहीं आता। अब आप उसे कहें कि तुम्हारे लिए औरतों को देखना हराम है, या ये कि टेलीविजन पे ऐसे मनाजर देखना हराम है, या ऐसी तस्वीरें देखना कि जो फहश है वो हराम है, तो उसको इससे क्या गर्ज, क्योंकि उससे तो कुछ नजर ही नहीं आता, तो वो इसका मुकल्लफ नहीं। लेकिन जो मुकल्लफ है, जिनको अल्लाह ने आंखें दी हैं, तो उनको ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ देख सकते हैं और किस जगह नहीं देखना चाहिए। गुंगे पर वाजिब नहीं कि वो जाने कि कौन सी बात कहना हराम है, चुगली या गीबत या झूठ या इस तरह की चीजें, इल्ला ये कि इशारों से करना शुरू कर दे। फिर अगर किसी शहर में शराब नोशी और रेशमी लिबास पहनने का रवाज आम हो, तो उस पर फर्ज है कि उनकी हुर्मत को जाने। यानी हमें अपने बच्चों को ये भी सिखाना है, अगर आसपास माहौल के अंदर ऐसी चीजें मौजूद हैं कि जो हराम के दर्जे में आती हैं, तो उनका खासतौर पर इल्म देना जरूरी है। जिन अकायद में ख्यालात फासिद की दखल अंदाजी हो, जिन अकायद में ख्यालात फासिद क्या होते हैं, बातिल नजरियात, रॉन्ग आइडियोलॉजीज, या ऐसी थ्योरीज जो हमारे अकीदे से टकराती, जैसे डार्विन की थ्योरी, एवोल्यूशन की थ्योरी, ये है ख्यालात फासिदा। या इसके अलावा क्रिएशन के बारे में अगर कोई ऐसा नजरियात है, या बच्चे स्कूल्स में जो भी ऐसी चीज पढ़ते हैं जो दीन की बुनियादी नजरिए के खिलाफ आती है, यानी अकीदे के खिलाफ जाती है, तो उनका इल्म हासिल करना भी जरूरी है, यानी फर्ज के दर्जे में आता है और ये हकीकी इल्म है। तो इसलिए जो लोग भी जैसे बच्चों के प्रोग्राम तरतीब देते हैं, जैसे बाजों को समर प्रोग्राम की ऐसी ऐसी, या मस्जिदों में या इस्लामिक सेंटर्स में, तो सिर्फ इस पर ही जोर न दे के उनको अरबी में कुरान पढ़ना आ जाए, ये तो बहुत जरूरी है कि आए अल्लाह की किताब पढ़ना, लेकिन उसके साथ साथ कोर्सेज इन चीजों पर बेस्ड होने चाहिए कि जिसमें उन चीजों का तोड़ हो जो दिन रात पढ़ते हैं और उनको वो हकीकत समझने लगे, या उनका अकीदा बिगड़ने का अंदेशा है। तो जो लोग भी दीनी तालीम देने वाले हों, उन्हें इस बात का इल्म होना चाहिए कि माशरे के अंदर किन किन चीजों की वजह से बिगाड़ आ रहा है और उनका तोड़ क्या है। बाज़ोकत ये होता है कि हमारा इल्म कम होता है, हम खुद उसको नहीं उन चीजों के दलाल की तफसील जानते, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा लिटरेचर, ऐसी किताबें, ऐसे लेक्चर, ऐसे स्कॉलर्स मौजूद हैं कि जो उन चीजों के बारे में तफसीलन जानते हैं, उनके इल्म से इस्तेफादा करना चाहिए। जरूरत इस बात की है कि वालिदैन और टीचर्स और जो भी मुरब्बी हैं वो इन चीजों के बारे में फिक्रमंद हो, क्योंकि ये हकीकी इल्म है और इसके बारे में इल्म देना फर्ज के दर्जे में आता है, और अगर इसमें कोताही की गई तो वो लोग जिम्मेदार होंगे जो किसी भी हैसियत से आइंदा नस्लों की तालीम और तरबियत के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर इसको कलमा शहादत के मानी में कोई शक हो, यानी बच्चे को अगर डाउट है अल्लाह के बारे में, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो वाजिब है कि ऐसी चीजों का इल्म हासिल करे जिससे शक जायल हो जाए। अब बाज़ोकत बच्चे डाउट्स का इजहार करते हैं, मसला अल्लाह रसूल पर तो नहीं करते, कभी तकदीर पे करते हैं, कभी आखिरत के बारे में कोई ऐसा क्वेश्चन कर देंगे, तो हमारा अमूमन रवैया क्या होता है उनके साथ, बस एकदम शटअप कर देते, शटअप खोल देते, चुप करो, बस कोई जरूरत नहीं पूछने की, भाई इस्लाम का मामला है, तुम्हें ईमान लाना है, खबरदार जो आइंदा ऐसा सवाल भी किया, तो ये बात गलत है। और उसकी वजह क्या होती है, हम क्यों उनको जोर जबरदस्ती चुप कराते, क्योंकि हमारा अपना इल्म नहीं होता, हम खुद नहीं जानते होते। ठीक है, हर चीज के बारे में हर शख्स नहीं जान सकता और हर शख्स स्कॉलर भी नहीं हो सकता, और बाज़ का स्कॉलर होते हुए भी आप बच्चों के सब सवालों के जवाब नहीं दे सकते, तो उसके लिए जरूरी है कि फिर आप उन्हें ऐसे स्कॉलर्स के पास लेकर जाएं, उन्हें ऐसी मजलिसों में लेकर जाएं, ऐसे हलकों में, ऐसे लेक्चर्स में, ऐसे सेमिनार्स में, कि जहां पर उन्हें ऐसे सवालात के जवाब मिले और उन्हें इस बात की अहमियत का भी अंदाजा हो कि ये इल्म हासिल करना भी जरूरी है। जहां हम उनके हर फन और हर एंटरटेनमेंट और हर उल्टी सीधी फरमाइश और मुतालबे को पूरा करने के लिए तैयार होते हैं, तो वहां हमारे ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं उनकी तालीम की, उसके लिए भी हमें खुद कोशिश करनी होगी और ऐसे रिसोर्सेज का पता करना होगा कि जहां से उनके ये डाउट्स दूर हो सकें। अगर किसी शहर में बिदात का आम रवाज हो, यानी बाज़ वक़्त आप किसी ऐसी सोसाइटी में रह रहे होते हैं कि जहां शिर्क वगैरह तो नहीं है लेकिन लोग बिदतों में बहुत मुबतला है, मसलन 40वें और जुमरातें और मालूम नहीं दीन के नाम पर कौन कौन सी चीजें ईजाद कर लेगी जिनकी असल में कोई हकीकत नहीं, तो उस पर वाजिब है कि हक सीखे। जैसे कि कोई ताजर अगर किसी ऐसे शहर में हो जहां सूदी कारोबार आम हो, यानी आप बिजनेस कर रहे हैं और हर तरफ सूद फैला हुआ है, तो उस पर सूद से परहेज करने का इल्म हासिल करना वाजिब होगा। कोई ये नहीं कह सकता अल्लाह ताला के पास जाकर, अल्लाह ताला मुझे तो पता ही नहीं था ये भी सूद था या वो भी। अगर आप ऐसे जगह पर हैं कि जहां पर इन चीजों का आपको शक है,
तो लाजिम है कि आप ऐसा इल्म हासिल करें कि जिससे आपका शक दूर हो जाए और आप उस हराम से बच सकें, क्योंकि हराम बहरहाल हराम है, वो हमारे सुस्ती या गफलत या ला इल्मी की वजह से हलाल नहीं हो जाता और उसका कोई जवाब भी नहीं रहता। लिहाजा ऐसी किताबें पढ़कर या ऐसे स्कॉलर से मिलकर या ऐसी जगहों पर जाकर कि जहां वो अपने सारे शकूक दूर कर सके तो उसे दूर करने चाहिए, ऐसा इल्म हासिल करना भी फर्ज है। सब पर तो जरूरी नहीं कि वो सूद के बारे में सारी मुतल्लकात की तफसील जाने, लेकिन ये लाजम है कि कम अज कम वो लोग कि जो बराह रास्त उस चीज से ताल्लुक रखते हैं वो जरूर जाने। ये भी जरूरी है कि वो कयामत और जन्नत और दोजख पर ईमान लाने का इल्म हासिल करे, इसकी तफसील मालूम होनी चाहिए कि कयामत के दिन क्या होगा, कैसे उठाए जाएंगे, किन किन मकामात से गुजरना होगा, जन्नत कैसी है, जहन्नम कैसा है। हमारे मस्कूरा बयान से वाज़े हो गया कि तलब इल्म से मुराद वो इल्म है जो फर्ज ऐन है, क्योंकि उन्होंने इस हदीस पर बेस किया ना आज का टॉपिक, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। तो वो कौन सा इल्म है जिसका इल्म हासिल करना फर्ज है, उसकी ये तफसील है। और जिसका वजूब अशखास पर मुतय्यन हो, यानी जो खास खास लोगों के ऊपर खास खास चीजों का इल्म हासिल करना लाजिम है उसके बारे में। फर्ज किफाया वो इल्म है, फर्ज किफाया वो इल्म है। फर्ज किफाया क्या होता है, किसी को मालूम? यानी अगर माशरे में चंद लोग वो इल्म हासिल कर ले तो बाकियों की भी पूछ नहीं होगी, और अगर कोई भी हासिल नहीं करेगा तो सब गुनाहगार ठहरेंगे। फर्ज किफाया वो इल्म है जो दुनियावी उमूर के लिए जरूरी हो, मसलन इल्म तिब यानी मेडिसन, कि वो अबदान यानी जिस्म को सेहत पर बाकी रखने की हाजत में जरूरी है, और हिसाब यानी अकाउंट्स, कि वो विरासत और वसीयतों की तकसीम के लिए जरूरी है। और आपको मालूम है कि विरासत का इल्म हासिल करना जो है, यानी विरासत की तकसीम का इल्म हासिल करना, ये भी फर्ज किफाया में से, इसको इल्मुल फराइज कहा गया है, कि अगर कोई भी नहीं सीखेगा इसको और लोग अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक अपनी जायदादों को तकसीम नहीं करेंगे तो सभी गुनाहगार होंगे, क्योंकि हुकूक का मामला है और हुकूक का जो मामला है बहुत सख्त है। जब तक बंदे अपना हक नहीं माफ करेंगे अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, लिहाजा बेहद जरूरी है कि इंसान इस इल्म को भी हासिल करे। सबके लिए फर्ज नहीं है, लेकिन हर मुसलमान माशरे के अंदर चंद लोगों को इसका इल्म होना जरूरी है। ये उलूम ऐसे है कि अगर कोई शहर ऐसे उलूम के जानने वालों से खाली हो तो तमाम शहरियों को तकलीफ हो। हमारे इस कॉल पर ताज्जुब न किया जाए कि तिब और हिसाब वगैरह उलूम में फर्ज किफाया में से हैं, क्योंकि वो कहेंगे कि ये कैसे फर्ज के दर्जे में दाखिल कर दिए, क्योंकि उमूमन हमारा ख्याल क्या है कि फर्ज के दर्जे में सिर्फ दीनी इल्म हासिल करना लाजिम है। तो ये कहते हैं कि नहीं, दुनियावी उलूम भी फर्ज किफाया में आते हैं, सबके लिए लाजिम नहीं लेकिन कुछ लोगों के लिए जरूरी है। और अगर माश के लिए कुछ उलूम हासिल करना जरूरी है, कि मसलन आप अगर मेडिसिन सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हैं कि आप उसे पेशे के तौर पर इख्तियार कर लें और बाइज्जत रोजी कमा सके, तो भी उसमें कोई हर्ज नहीं, वो भी लाजम है, और खसूसी तौर पर जान बचाने के लिए। और अगर आपको अल्लाह ने खास महारत दी है या खास शौक दिया है, क्योंकि बहुत सी चीजें सिर्फ मेहनत करने से हासिल नहीं होती जब तक कि उनके करने का शौक ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ काम के लिए पैदा किया। सब लोगों को अकाउंट से दिलचस्पी नहीं हो सकती, सबको पोएट्री से नहीं हो सकती, सबको मेडिसिन से नहीं हो सकती, लेकिन कुछ लोगों के अंदर खास चीजों को हासिल करने का, खास उलूम हासिल करने का पैशन होता है। अगर अल्लाह आपको ऐसा कोई पैशन दे तो फिर आप उस चीज में आगे बढ़े, ताकि आप उसके अंदर एक्सीलेंस के लेवल पर जाकर दूसरों की बेहतर खिदमत कर सके। लेकिन अगर आपके अलावा दूसरे लोग वो काम कर रहे हैं और कुछ और फील्ड ऐसे हैं कि जो बिल्कुल खाली पड़े हैं, जैसे दीनी उलूम में आप देखिए कि कितने माहिर स्कॉलर्स मौजूद हैं इस दौर में, बहुत कम, तो फिर आप अपने पैशन को एक तरफ रख के क्या करें, उन खाली जगहों को पुर करें कि जिनका सीखना फिर फर्ज किफाया में आता है। मसलन ये जिसे इन्होंने कहा ना कि गुंगे पे ये वाजिब नहीं, आंधे पे ये वाजिब नहीं, तो अपनी जगह है, लेकिन दीनी उलूम में भी जो हाइस्ट लेवल है वो सब पर हासिल करना फर्ज नहीं है, लेकिन कुछ लोग हर सोसाइटी में ऐसे होने चाहिए, मुस्लिम सोसाइटी में, कि जिनका इल्म सिर्फ अवाम के लेवल पर ना हो बल्कि उससे ज्यादा हो, ताकि वो उन चीजों में अवाम की रहनुमाई भी कर सके, वो आगे उसको सिखा भी सके और जरूरतमंदों की जरूरत पूरी कर सके। तो ये लिखते हैं कि सनात के उसूल भी फर्ज किफाया है। सनात क्या है? इंडस्ट्रीज, यानी मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में काम करने के जो उसूल हैं,
वो भी लाजम है, फर्ज किफाया, मसलन काश्तकारी यानी ज़रात, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में तालीम हासिल करना भी फर्ज किफाया में से, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो फिर ना उगाएंगे तो ना खाएंगे तो फिर कहाँ जाएंगे। और कपड़ा बुनना, नहीं बुनेंगे तो पहनेंगे कहाँ से और फिर सतर कहाँ से ढांपेंगे। लेकिन इसमें सब में क्या होना चाहिए, नीयत अच्छी होनी चाहिए। अगर चाहिए दुनियावी उलूम है लेकिन इंसान इसलिए सीखे कि मैं इंसानों की जरूरियात पूरी कर सकूं, तो इन तमाम उलूम का सीखना जिस दर्जे तक इंसान के लिए मुमकिन है वो फर्ज की अदायगी और इबादत के दर्जे में आएगा, सवाब हासिल करने में आएगा। बल्कि पछने और संगने लगाना भी, ये कपिंग करना और वो जो होता है ना खास तरीके पर इलाज करना जो चाइनीज आजकल भी करते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुसलमानों के यहाँ इसका काफी रिवाज था, क्योंकि उस जमाने की तिब यही थी। अब अगर तिब के शोबे में मजीद बहुत सारी चीजें आगे एडवांस लेवल पे आ चुकी हैं तो इस पर उसको कयास किया जा सकता है। क्योंकि अगर कोई शहर ऐसे माहिरीन से खाली होगा तो उनकी तरफ हलाकत तेज रफ्तारी से आएगी। तो इस पर आप कयास कर लीजिए कि आज के दौर में कौन कौन से उलूम ऐसे हैं कि जिनको सीखना लोगों की जान बचाने के लिए, लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए जरूरी है, तो इंसान उसकी तरफ भी तवज्जो दे। खासतौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे अपने बच्चों को कुछ चीजें सिखाने के लिए कहा जिसमें निशानाबाजी है या स्विमिंग है या घुड़सवारी है, तो अगर मौके हो तो इन चीजों का सिखाना भी दरअसल सुन्नतों को पूरा करना है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर दौर के लोगों के लिए इसको रखा है, सिर्फ उस जमाने में, हालांकि मक्का में तो कोई सैलाब के चांसेस नहीं थे, बारिश भी कम ही होती थी, इसी तरह मदीना में भी कोई दरिया या नहर आसपास नहीं थी, तैरने की जगह नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद एक इन प्रिंसिपल यानी एक उसूली तौर पर जो दीन की तालीम है उसको बता दिया गया। और फिर ये कि वो सिर्फ उन पांच चीजों पर ही मुश्तमिल नहीं बल्कि ऐसे तमाम हुनर, ऐसे तमाम स्किल्स, अगर आज के दौर में जैसे कंप्यूटर है या और कोई चीजें हैं, तो उन स्किल्स को इस नुक्ते नजर से सीखना और बच्चों को सिखाना ताकि वो इस महारत को हासिल करके उसे दीन की तबलीग और तालीम के काम में और लोगों की जहनी और रूहानी तरक्की के काम में उसे इस्तेमाल करें, तो ये तमाम के तमाम चीजें भी इबादत करा पाएंगी और इनका सीखना भी जरूरी होगा। ये नीचे हाशिए में लिखते हैं, मैं कहता हूं, यानी ये जिन्होंने तर्जुमा किया है, तिब और तमाम कौनी उलूम, कौनी उलूम कौन से, जो कायनात से मुतल्लिक है, जैसे एस्ट्रोलॉजी है या जियोलॉजी है या और बहुत से उलूम है, कौनी उलूम, कहते हैं कि तमाम कौनी उलूम फर्ज किफाया। और अगर आप देखें तो दुनिया का नक्शा पहले किसने बनाया था, मुसलमानों ने बनाया। तिब और जराहत में किसने रास्ते खोले थे, मुसलमान थे। इसी तरह बेशुमार ऐसे उलूम थे जब मुसलमान अपने उरूज पर थे तो उन्होंने दुनियावी उलूम में भी बहुत तरक्की की है और इंसानियत को बहुत फायदा पहुंचाया है। जरूरत इस चीज की कि हमारी नीयत दुरुस्त हो और वो तमाम उलूम इंसानियत के फायदे में हो, नुकसान में इस्तेमाल ना किए जाए। और जब से ये उलूम ईमान से अलग कर दिए गए हैं और उसकी बुनियाद इल्हाद हो गया है, तो आप देख रहे हैं कि किस तरह ये सारे उलूम खुद इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं, इंसानों की हलाकत का सबब बन रहे हैं, खुश्की और समुंदर में फसाद फैल गए, क्योंकि अल्लाह के आगे जवाबदेही का डर नहीं। तो ये लिखते हैं कि तमाम उलूम फर्ज किफाया है, इनमें रसूख हासिल करना मुसलमानों पर वाजिब है ताकि वो उनके अच्छे और मुफीद नतज से फायदा उठा सके जिससे उनको खैर और नफा हासिल हो। और मुसलमानों की शौकत और अजमत तो इस्लाम और इल्म ही से है, यानी मुसलमान तो पहचान ही इल्म से जाते हैं। देखिए कितनी हैरत की बात है ना कि अगर आप दुनिया का नक्शा उठाकर देखें तो सबसे ज्यादा जहालत किन मुल्कों में है, दीनी उलूम में भी और दुनियावी उलूम में भी, बिल्कुल उलट चक्की चल गई। इसी की वजह से हम आज पिस रहे हैं, वो सब हमारे ऊपर आ गिरा है। तो मुसलमान तो मुसलमान होते ही, अगर एक शख्स मुसलमान होना चाहता है तो उसको किसी रंग में डुबो के नहीं मुसलमान किया जा सकता। सबसे पहले तो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ाना पड़े, शहादतें। अब जब आपने देखा होगा किसी को मुसलमान करते हैं तो उसके लिए वो कलमा अदा करना ही एक मरहला होता है, एक जिहाद होता है, उसको बार बार रिपीट करना पड़ता है। वो अगर आप रिपीट करा के छोड़ दे, थोड़ी देर बाद पूछे क्या था मुसलमान होने के लिए, उसको नहीं याद होगा, उसको वो याद करना होता है। फिर ये कि तहारत कैसे हासिल होगी, वजू का तरीका हमारे लिए तो बचपन से देख देख के और कर करके आसान हो गया, अगर किसी को एक दफा वजू करने का तरीका बता के छोड़ दिया जाए, थोड़ी देर पूछे कैसे था, तो शायद उसे तरतीब भूली हुई हो। हमारे लिए आसान है लेकिन उनके लिए भी मुश्किल है। फिर इसी तरह बाकी चीजें भी तमाम इसी में आती हैं। आपने देखा होगा जब हज के लिए जाते हैं तो कितनी तैयारियां करनी पड़ती है और बार बार उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है कि अच्छा अब ये करना, अब ये करना, और फिर भी किताबें हाथ में उठाए रखते हैं और रास्ता भर बार बार चेक करते हैं कि अच्छा क्या हो गया और क्या रह गया। तो इस्लाम में तो पहला कदम भी आप इल्म के बगैर नहीं उठा सकते, ये तो है ही पूरे का पूरा इल्म।
और फिर सिर्फ दीनी उलूम नहीं, दुनियावी उलूम भी, क्योंकि ज़ाहिर है दुनिया किसने पैदा की है? अल्लाह ने पैदा की, और किसके लिए पैदा की है? खलकलकुम मा फिल अर्द जमिया, हमारे लिए पैदा की। और अगर हम इसकी तरफ नजर उठा के ही ना देखें और तवज्जो ही ना करें और गौर फिक्र ही ना करें और इन सारे फील्ड्स को दूसरों के लिए छोड़ दें, तो फिर वो गौर फिक्र करके हमारे सामने जो नतायज लाएंगे उससे क्या चीज आएगी? ईमान बढ़ेगा या अल्लाह से दूरी या दीन से दूरी? दीन से दूरी। आज आप देखें ज्यादातर जो इंटेलेक्चुअल मुस्लिम्स हैं, होना तो ये चाहिए था कि इल्म की वजह से उनका ईमान और तकवा का लेवल बहुत हाई हो, लेकिन क्या हो रहा है? जो जितना ज्यादा दुनियावी उलूम में जाता है मुसलमान, उतना ही ज्यादा दीन से मुतनफिर होने लगता है। क्यों? इसलिए कि उसके इल्म का जो सोर्स है वो क्या है? वो नॉन मुस्लिम्स की किताबें और उनकी तहकीकात है। उसका पूरा जो माइंड सेट है वो तब्दील हो जाता है, क्योंकि वो उन्हीं के अंदाज से सोचता है, उन्हीं के अंदाज से देखता है, और दूसरी तरफ अपने दीन से, अपनी किताब और सुनने से कोई ताल्लुक ही नहीं है। जिसकी वजह से इस वक्त बहुत से लोग जो अपने आप को मुसलमान कहते भी हैं, हकीकत में उनका ईमान भी उस दर्जे या लेवल का नहीं है कि जैसे होना चाहिए, और आइंदा जनरेशन के लिए तो और ज्यादा खतरे की बात है। तो कहते हैं कि ऐसे सारे उलूम जो नफा मंद है, ऊपर तो उन्होंने काश्तकारी, हिसाब और चंद चीजों का जिक्र किया, लेकिन ये कहते हैं कि जितने भी उलूम हैं वो दुनियावी जरूरियात से मुतल्लिक हैं, उनका सीखना फर्ज किफाया। अगर मुसलमानों के अंदर ऐसे लोग नहीं होंगे तो फिर ये सारी चीजें दूसरे लोगों के पास जाएंगी और उसके नतीजे में इस्लाम ही की जो शान और शौकत है उस पर फर्क पड़ेगा। और जिन चीजों के बगैर वाजिब पूरा ना हो सकता हो वो भी वाजिब होती हैं। क्या समझ आई इससे? जिन चीजों के बगैर वाजिब पूरा ना हो वो भी वाजिब होता है। मसलन नमाज पढ़ने के लिए सतर वाजिब है या नहीं? तो जिन चीजों के बगैर वाजिब पूरा ना होता हो उनका सीखना भी क्या है? वाजिब है। तो क्या मतलब है इसका फिर? अगर नमाज के लिए सतर ढांकना जरूरी है तो उसके लिए क्या चाहिए आपको? कपड़ा। तो कपड़े के लिए क्या चाहिए? बुनने का इल्म, बनाने का इल्म, ठीक है अभी तो बहुत बना बनाया मिल जाता है, तो बाजू का सीने का इल्म भी। अब आप अगर नमाज पढ़ रहे हैं और आपके कपड़े उधड़े हुए और आप रुकू में जाते हैं और आपकी टांग नंगी हो रही है और आप कहते हो आई डोंट नो हाउ टू स्टिच या उसको पैच नहीं करना आता, ये कुछ तो ये क्या है? ये वाजिब है आप पर कि आप उतना तो सीना जाने के जिससे आप अपनी नमाजें सही अदा कर सके। तो अगर इन सारी चीजों को जो घरेलू स्किल्स हैं इनको भी आप अगर इस नुक्ते नजर से सीखेंगे कि मुझे अपने फराइज को सही तौर पर अदा करना है तो ये भी दीन का हिस्सा है, इस तरफ भी तवज्जो करनी होगी। बाज उलूम मुबाह है, जायज है, जैसे ऐसे अशार का इल्म, पोएट्री, जिनमें बेवकूफी, कमजोरी, यावा गोई ना हो, यानी बेहुदा बातें ना हो, अखबार की तारीख वगैरह, यानी हिस्ट्री का इल्म। और बाज उलूम मजमूम हैं, बुरे हैं, जैसे जादू और तिलिस्म और फरेबकारी, धोखा दही, चीट्स वगैरह। बाकी रहे शरई उलूम, तो ये सब अच्छे इल्म है। जहां तक शरई उलूम का ताल्लुक है तो इसमें हम ये कैटेगरी नहीं करेंगे। दुनियावी उलूम में कुछ क्या है? फर्ज किफाया है। कुछ क्या है? मुबाह है, ठीक है सीख लो तो अच्छा, नहीं सीखते कोई बात नहीं। और कुछ क्या है? बुरे हैं। लेकिन दीनी उलूम जितने भी हैं, उनकी जितनी भी ब्रांचेस हैं, वो सारे के सारे अच्छे ही हैं। और इनकी चार किस्में हैं। अब ये दीनी उलूम की किस्में बताई जा रही। नंबर एक उसूल, नंबर दो फुरू, नंबर तीन मुकद्दमात, नंबर चार मुतम्ममात। अब ये जरा से मुश्किल लफ्ज है, लेकिन अगर आप इस्लामिक लिटरेचर का मुताला करेंगे कि कोई तफसीर की किताब पढ़ेंगे, किसी हदीस की शरह पढ़ेंगे, तो ऐसे लफ्ज आपको पढ़ने पड़ेंगे और आपको आने चाहिए। अगर आप वाकई सॉलिड नॉलेज लेना चाहते हैं तो टर्मिनोलॉजी का पता होना चाहिए। कोई भी इल्म आप पढ़ने लगते हैं, साइंस की पहली किताब पढ़ने लगते हैं, तो आपको टर्म्स का आना जरूरी होता है, आप उसके बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। कोई भी इल्म आप देखें तो उसके अंदर की जो टर्मिनोलॉजी है उसको सीखने के लिए वो बेहद जरूरी है। तो इसी तरह दीन सीखने के लिए सिर्फ सिंपल और इजी लैंग्वेज पे ना जाए। अब आप थोड़े से अपने लेवल को आगे बढ़ाएं और कुछ कुछ मुश्किल अल्फाज को भी याद रखने की कोशिश करें। और इसमें सबसे पहले उलूम की अकसाम, सबसे पहले उसूल, ठीक है, नंबर वन क्या है? उसूल। ये फिर उसूल यहां डालें फिर के बाद,
ताकि आपको जुमला दुरुस्त हो जाए। यानी नंबर वन क्या है? उसूल। और उसूल में क्या है? अल्लाह की किताब। उसूल असल में असल की जमा है। असल किसको कहते? बुनियाद को, बेसिक्स, फंडामेंटल्स। अल्लाह की किताब, उसके रसूल की सुन्नत, इजमाए उम्मत। इजमाए उम्मत क्या है? इजमा का मतलब जमा होना। उम्मत, यहां उम्मत से मुराद उलमाए उम्मत है, यानी जिन पर वो एक राय रखते हैं। और आसार सहाबा, यानी कुरान हदीस के बाद जिस चीज से हम दीन की तफसीर और तशरीह करते हैं वो है सहाबा के नजरियात, कि वो क्या कहते थे। इसीलिए आपने देखा होगा कि अक्सर तफसीर में कोट किया जाता है, इब्ने अब्बास ने ये कहा, या इब्ने मसूद ने ये कहा, या फलां की राय में ये है। तो ये जो सहाबा कराम हैं, इन्होंने कुरान और सुन्नत को किस तरह समझा और उनके अकवाल क्या है, ये भी उसूल में ही शामिल हो जाते हैं। यानी ये दीन की बुनियादें हैं, क्योंकि उनके बाद की जनरेशन जो है, जो बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं, उनकी राय को राय कहा जाता है, लेकिन सहाबा की जो राय है उनको आसार कहा जाता है। थोड़ा सा फर्क है इसमें। और सहाबा की जो राय है वो बाकी तमाम उम्मत के उलमा से बढ़कर है। यानी अगर किसी मामले में एक सहाबी का कॉल मिल जाए और दूसरी तरफ किसी बड़े आलम का कॉल मिले, किसी बड़े फकीह का मिले, तो आपको किसको लेना है? सहाबी के कॉल को। क्यों? क्योंकि वो लोग थे कि जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, उनको सुना, उनसे बराह रास्त इल्म हासिल किया और इस्लाम की अमली शक्ल देखी, कि लोगों ने जो अमल किया उसको उन्होंने देखा। अगरचे उनकी आराम में भी बाज़ोकत इख्तलाफ होता है, लेकिन बहरहाल एक आम जुमला आपको सुनने को मिलेगा इस्लामिक लिटरेचर में, अस्सहाबतु कुल्लुहुम उदूल। सहाबा सारे के सारे क्या है? उदूल, आदिल है। आदिल का क्या मतलब है? जो झूठ ना बोले, जो खयानत ना करे, यानी उनके अंदर झूठ और खयानत नहीं थी। सहाबा कहते हैं ना कि हमें नहीं मालूम था कि झूठ क्या होता है, ठीक है। तो जब कोई सहाबी की राय सामने आएगी तो हम उसको लेंगे कि इसने जो बात की है, अगर जो उसके फहम में कभी ऊंच नीच हो सकती है तो फिर भी हम कहेंगे कि उसकी नीयत खराब नहीं थी, वो खयानत नहीं करते थे, उन्होंने जो कुछ भी दिया दुरुस्त दिया, सच दिया। हाँ, बाज़ोकात चूंकि इंसान होने के नाते समझ में कमी बेशी हो जाती है, बाज़ोकात एक चीज पूरी तरह समझ नहीं आती और इंसान अपनी समझ के मुताबिक उसको आगे बयान कर देता है। बाज़ोकात इंसान को सारी चीजों का इल्म नहीं होता, कहीं कमी बेशी रह जाती है, तो ऐसी सूरत में हम उन पर शक नहीं करेंगे। अगर ऑथेंटिक अकवाल सहाबा कराम के मिले तो कुरान और हदीस के बाद तीसरे नंबर पर तरतीब में उनको रखा जाएगा और उन्हें उसूल में शुमार किया जाएगा। उसके बाद है फुरू। फुरू का लफ्ज जो है ये फरउन से है। फर कहते हैं ब्रांच को, शाख को। फुरू से वो मानी मुराद है जो इन उसूलों से जहनी बेदारी की वजह से समझ में आ जाए। यानी जब उसूल पढ़ते हैं, जैसे कुरान पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, सहाबा के बारे में पढ़ते हैं, तो उसके बाद हमारे अपनी एक अंडरस्टैंडिंग बनती। जो भी आलम इल्म हासिल करता है या तालिब इल्म हासिल करता है, तो क्या होता है कि उसको एक खास अरसे तक पढ़ पढ़ के इन चीजों को उसकी अपनी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होने लगती, जहनी बेदारी होती है, उसका दिमाग जाग उठता है। आपने देखा होगा कि जब आप सिर्फ स्कॉलर्स के लेक्चर्स पहले सुना करते थे कुरान पढ़ने से पहले, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग का लेवल और था, लेकिन जब आप खुद डायरेक्ट कुरान मजीद को पढ़ना शुरू हुए तो अब आपकी अंडरस्टैंडिंग के लेवल पर फर्क पड़ गया। और आइंदा जो जो आप इसमें आगे बढ़ते जाते, महारत हासिल करते, फिर आप खुद चीजों को एनालाइज करने लगते, फिर आप आयात और अहादीस को कनेक्ट करने लगते, फिर आप उनमें से जरूरत का मतलब निकालने लगते। तो ये क्या है? असल से निकली हुई क्या है? ब्रांचेस। जैसे एक स्टेम होती है ना, और फिर उसके बाद उसमें से छोटी छोटी ब्रांचेस वगैरह निकलने लगती हैं। तो उसूल तो है कुरान और सुन्नत वगैरह, लेकिन फिर उसके बाद जो उलमा ने, स्कॉलर्स ने, फुकहा ने, मुहद्दिसीन ने, मुफस्सिरीन ने, उन सारी चीजों को पढ़ने के बाद नताइज अख्ज किए और अपनी आरा कायम की, तो इनको क्या कहते हैं? फुरू, ब्रांचेस। लेकिन इनका भी असल ताल्लुक किसके साथ है? ब्रांच अगर जो छोटी होती है मगर है उसूल के साथ ही लगा हुआ। अगर उससे कटा हुआ है, प्योरली उनकी अपनी कोई राय है, तो फिर उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। हाँ, अगर वो किसी ना किसी तरह उसूल से कनेक्टेड है, तो उन आरा को भी क्या किया जाएगा?
वैल्यू किया जाएगा, खुसूसन किन मामलात में जहां उसूल में से कुछ ना मिलता हो, क्योंकि वक्त के बदलने के साथ साथ नए नए इज्तिहादी मसाइल सामने आते हैं। क्या होते हैं इज्तिहादी मसाइल? यानी जदीद मसाइल, यानी आज के दौर में जैसे बॉडी पार्ट्स की ट्रांसप्लांटेशन की बात है, या लाइफ सेविंग जो मशीन्स होती हैं उनका इस्तेमाल है, या और इस तरह की चीजें जो उस दौर में नहीं थी, जिन पर ना कुरान ने कुछ कहा, ना हदीस ने कुछ कहा, ना सहाबा ने कुछ कहा। तो आज के दौर में ये मसाइल पेश है, तो अब बहरास तो कोई नस या टेक्स्ट आपको नहीं मिलती, तब आप क्या करेंगे? उन लोगों से पूछेंगे जिनका तवील मताला है कुरान सुन्नत और तारीख के बारे में, कि वो अपनी उस ज़हनी बेदारी की वजह से इन उमूर पर क्या राय देते हैं। तो इन पर फिर राय देने का नाम क्या हो जाता है? इज्तिहाद हो जाता है, कि उन्होंने अपनी जद्दोजहद से, अपनी इल्मी जद्दोजहद के बाद ऐसी चीजों के बारे में उम्मत को रहनुमाई फराहम की है। यहां तक के मलफूज माने के साथ जहन उन माने तक भी पहुंच जाए जिनके लिए अल्फाज नहीं, यानी टेक्स्ट नहीं, नस नहीं, यानी जहां नस न मिले बराह रास्त, तो फिर क्या होता है, नस को सामने रखकर उससे मिलते जुलते उसूल निकाल लेते हैं। जैसा कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल से कि काजी गुस्से की हालत में फैसला न करे, यह भी समझ में आता है कि भूख की हालत में भी फैसला न करे, अगरचे हदीस में भूख का लफ्ज नहीं आता, लेकिन भूख के वक्त भी इंसान गुस्से की हालत से कहीं कम नहीं होता, कोई सही फैसला नहीं कर सकता। मुकदमात वो उलूम है, अब तीसरी चीज क्या है, मुकदमात वो उलूम है जो आलात के कायम मकाम है, इंस्ट्रूमेंट्स की तरह है। कुछ उलूम क्या है, लाइक इंस्ट्रूमेंट्स, इंस्ट्रूमेंट क्या करते हैं, मसलन कैंची एक इंस्ट्रूमेंट है, क्या करती, कपड़ा सीने के लिए, बनाने के लिए जरूरी है ना। तो इसी तरह बाज उलूम ना उसूल है ना फुरू है, डायरेक्ट वो दीन का हिस्सा नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली दीन समझने के लिए हमें उसकी जरूरत है, वो एक आले की तरह है। ये पेन क्या है, आला है ना, आला का मतलब है इंस्ट्रूमेंट है या एक टूल है। तो आप अगर इल्म हासिल करना चाहते हैं तो आप कहेंगे कि कुरान पढ़ें, हदीस पढ़ें, लेकिन सीखने के लिए क्या चाहिए, टूल चाहिए ना, कलम चाहिए। तो ये कलम भी बहुत अहम है, अगर कलम नहीं होगा तो आप कुरान और हदीस को सही माने में नहीं सीख सकेंगे। तो इसी तरह कुछ उलूम भी ऐसे, ये तो फिजिकल माने में टूल है ना, कुछ उलूम भी टूल्स की तरह है। और वो कौन से इल्म है, जैसे इल्म नहव और लुगत, ठीक है, ग्रामर का इल्म जो आपको जरूरी नहीं लगता वो भी जरूरी है, वो टूल्स है। और लुगत जैसे जबान सीखना, ये डिक्शनरी वगैरह कंसल्ट करना आना, ये किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के आलात हैं, दीज आर टूल्स, कि जिसके जरिए हम असल नस तक को ज्यादा बेहतर तौर पर समझ पाएंगे। अगर आपको अल्फाज की डिटेल नहीं पता होगी तो आप नहीं समझ पाएंगे कि आयत क्या कह रही है। फिर आखिरी चीज है मुतम्ममात। मुतम्ममात कहां से होगा भला, तमाम से, यानी जो उलूम को परफेक्ट करने वाले हैं या उनको खूबसूरत करने वाले, ये फाइनल टचेस देने वाले हैं, ये ब्यूटीफाई करते हैं, ब्यूटिफिकेशन। मसलन सबसे पहले अगर आपको एक घर बनाना हो तो पहले क्या बनाते हैं, बुनियादे डालते हैं, उसूल, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, फुरू, दीवारें बनाते हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं, मुकदमात, आप उसके अंदर मुख्तलिफ जैसे गैजेट्स लगाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आखिरी चीज क्या है, क्या आप ब्यूटीफाई करते हैं, उसको डेकोरेट करते हैं। तो कुछ उलूम ऐसे हैं कि जो आपके उलूम को या उसकी प्रेजेंटेशन को ब्यूटीफाई करते हैं, जैसे किराआत, सबा किराआत आती हो या अशरा आती हो, मखारज हरूफ का इल्म, हरूफ के जो सिफात है उनका इल्म, या जैसे अस्मा और रिजाल कि किस किस ने हदीस रिवायत की, वो कौन थे, उनको जानना आगे बढ़कर, और उनकी अदालत यानी वो सच्चे थे या नहीं, उनका हाफजा कैसा था, उनकी डिटेल जानना और उनके हालात का जानना, ये सब शरई उलूम है और सब अच्छे हैं। गोया ये आखिरी हिस्सा जो है, ये जिसे कहते हैं ना सोने पे सुहागा, सुहागा क्या होता है, हम समझते हैं शायद कि टूल है जिससे सोना काटते, सुहागा होता है जैसे गोल्ड की एक चीज बना के उसके ऊपर पॉलिश करते हैं ना। अब गोल्ड तो खुद चमकता है तो पॉलिश की क्या जरूरत है, क्यों करता है पॉलिश, और ब्यूटीफाई करने। बिल्कुल इसी तरह कि हमें कुरान का भी पता है और हदीस का भी पता, उसूल का पता, फुरू का पता, नहव और लुगत वगैरह भी आ गई, अब क्या है वो चीजें भी आनी चाहिए कि जो उसको इतना खूबसूरत बना दे कि जब आप पेश करने लगे तो वो इतना अच्छा हो कि दिलों में उतर जाए। अगर आपकी किरात अच्छी नहीं होगी तो भले आप जितने भी नॉलेजेबल होंगे, आप खूबसूरती से बात नहीं पहुंचा सकेंगे। तो इसके लिए बेहद जरूरी है कि आप इन चीजों पर भी मेहनत फरमाएं। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका,
نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته